हाय गाइस, मेरा नाम है सौरभ। आप देख रहे हैं एक्सपेरिमेंट बॉय। तो आज हम कुछ नया आपको ली आयन बैटरी के बारे में बताना चाहते हैं। दिस इज ली आयन बैटरी, जिसे आप बहुत बार देखे होंगे मोबाइल में, हमेशा मोबाइल में ही रहता है। ये बहुत पावरफुल और लाइट वेट बैटरी होते हैं। चलिए तो अब इसे हम खोल कर दिखाते हैं। हाँ तो चलिए अब इसे हम खोल कर दिखाते हैं। सबसे पहले इसका रैपर हटा लेंगे। टाइट से लगा हुआ है रैपर, अच्छी तरह से पूरा निकाल लेंगे रैपर। इसे रैपर हट गया रैपर। और इसको अब आराम से खोलते हैं। इसका देखते हैं, बड़ी सावधानी से काम करना चाहिए। चेतावनी, इसे कृपया अपने घर पे ना करें। इससे आपको विस्फोट भी हो सकता है, बैटरी में आग भी लग सकता है। इसको प्लेयर की सहायता से देखते हैं निकाल के। हाँ, और तो इसमें कुछ नहीं निकला बस। और यहाँ पे ये सैमसंग का था, इसलिए इसमें 3 पोर्ट है। 1 पोर्ट 3, 2 पोर्ट 3। 1 अर्थ के लिए है, एक माइनस एक प्लस। होल बड़ी माइनस होता है पूरा। इसे तोड़ देते हैं और इसे हटा देते हैं। इसे बहुत सावधानी से काटना होगा। इसे हम बहुत सावधानी से काटेंगे, आराम से ऐसे। फिर प्लेयर्स की सहायता से इसे ब्रेक कर देंगे, तोड़ देंगे। देखिए, ओ इससे और टूट गया, मेरा बढ़िया हुआ। तो इसे बहुत ही बारीकी से हटाना पड़ेगा, वरना आपको ये विस्फोट भी हो सकता है तोड़ने वाला। ओ बदबू आने लगा भाई। इसे काट देते हैं, थोड़ा कट चुका मेरा ये। इसे खोल देते हैं, पूरी तरह से तोड़ देते हैं। निकल गया भाई। देखिए कितना मस्त पैकिंग किया हुआ अंदर से। इसका ये ग्रीन वाला पार्ट जो बेस्ट लग रहा है, उससे हम हटा के देते हैं। इसका जॉइंट कहाँ से? हाँ, मिल गया जॉइंट। चलिए इसे अब खोल के दिखाते हैं आपको क्या क्या चीज। ओह माय गॉड, देखिए आपको इसके अंदर अब क्या चीज मिलेगा। गर्म है भाई थोड़ा सा। फिर से मैं आपको बता रहा हूं कि इसे घर पे करने का कोशिश ना करें। Oh my God. See this.
दिस इज द कॉपर प्लेट, ली आयन, इसका आपको नाम से पता चल रहा है तो आयन यही हुआ, कॉपर। और एक देखिए लिथियम, जो केमिकल होता है वही लगा हुआ है इसके ऊपर, या कुछ पाउडर लगा हुआ है, देखिए लिथियम का। देखिए मैंने मैच करा दिया। यहाँ पे कॉपर गर्म हो चुका है। चलिए इससे साइड करते हैं, दूसरा को पोस्टमार्टम करके देखते हैं। ये देखिए यहाँ पे एक बैटरी के अंदर इतना सारा रहता है हमारे मोबाइल में। पॉलीथिन इसे ढका गया है कवर के लिए, दोनों एक आयन, एक कैथोड एक आयन हो गया। यहाँ पे ये एल्युमिनियम फॉइल लग रहा है, हाँ एल्युमिनियम ही। टोटल इसके अंदर से 1 2 3 लेयर मिला हुआ है, 4 लेयर। तो वीडियो को यहीं पे अब लास्ट करते हैं। देखिए इससे कितना ज़्यादा कचरा निकला है, कितना ज़्यादा कचरा निकला है। देखिए एक बैटरी के अंदर आप बिलीव नहीं कर सकते हैं कि इतना सारा कचरा हो सकता है, इतना सारा कचरा। देखिए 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 देखिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, ताकि आप इसी तरह के वीडियो फ्यूचर में देखते रहें। और मैं ये तो अभी नॉर्मल बना रहा हूँ, मेरा बजट उतना नहीं है, वरना मैं बहुत तगड़ा तगड़ा वीडियो बनाऊंगा। तो धन्यवाद।